आज मेरा घर पर मन नहीं लग रहा था और मैं बैठकर सोच रही थी कि आज मैं घर पर क्या करूं। तभी अचानक से मेरे गांव की सभी लड़कियां आती है और उन लोग के साथ बैठकर बहुत सारी बातें करने के साथ साथ मुझे याद आता है मेरे बटुक का, क्योंकि मैं जहाँ कहीं भी जाती थी तो मेरे साथ साथ मेरे बटुक भी जाता था और मैं जब भी बैठी थी तो अकेले द्वार पे तो वो भी मेरे साथ साथ बैठा करता था। लेकिन अफसोस की बात तो ये है कि अभी तक हमारा बटुक हमारे घर पर नहीं आया है और ये ब्लॉग बहुत ही पहले का है। और मैं मार्केट वगैरह कहीं से भी आऊँ तो मेरा बटुक मेरा इंतजार करता था और मेरे पास बहुत ही तेज से दौड़ कर भी आता था और वो मेरा रास्ता घेरने लगता था, क्योंकि मुझे घर के अंदर नहीं जाने देता था, क्योंकि मेरे साथ खेलना उसको बहुत ही ज्यादा अच्छा लगता था। और बैठकर बटुक के बारे में बहुत देर तक सोचने के बाद दीदी आकर बोलती है चलो अमरूद खाने के लिए, तो हम लोग चले जाते हैं अमरूद खाने के लिए। और फिर घर पर आते हैं तो हमारी मम्मी बनाए रहती है चाय और चना। हम लोग जा रहे हैं खाने के लिए। आपसे मिलते हैं अगले ब्लॉग में। बाय बाय।